अभिनेता जैकी भंगनानी की आगामी कॉमेडी फिल्म मित्रों का टीजर आलिया भट्ट द्वारा रिलीज किया गया है और कुछ दिन पहले करण जौहर ने फिल्म का ट्रेलर रिलीज किया था। और अब फिल्म का पहला गाना द पार्टी इज ओवर नाउ रिलीज किया गया है। ये एक पार्टी सॉन्ग है जिसे जैकी भंगनानी और कृतिका कामरा पर फिल्माया गया है। इस गाने को यो हनी सिंह ने अपनी आवाज से सजाया है। हनी सिंह ने इस गाने को साझा करते हुए लिखा। हनी सिंह ने 2015 और 16 में ब्रेक लेने के बाद फिल्म सोनू की रीडू की स्वीटी के गाने दिल चोरी साडा से अपना कमबैक किया था और अब तक इस गाने को सकारात्मक प्रतिक्रिया मिल रही है। नितिन कक्कड़ द्वारा निर्देशित ये फिल्म 14 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। आनस रिपोर्ट।